सहरसा जिला मुख्यालय के कहरा ब्लॉक रोड स्थित आईडीबीआई बैंक की शाखा में अलार्म बजने से अफरा तफरी मच गई। सूचना मिलते ही डायल 112 पुलिस और TOP2 की पुलिस मौके पर पहुंच स्थानीय लोगों की मदद से बैंक कर्मी से संपर्क साधा, जिसके बाद बैंक के ऑपरेशन मैनेजर अभिमन्यु कुमार और मोहम्मद मेराज मौके पर पहुंचे। जिसके बाद पुलिस की मौजूदगी में बैंक शाखा को खोलकर जांच की गई। बैंक शाखा के अंदर सब कुछ सामान्य था, जिसके बाद पुलिस ने राहत की सांस ली। जांच के दौरान अलार्म में फॉल्ट की बात सामने आई है। बैंक के ऑपरेशन मैनेजर ने बताया कि दिन में भी फॉल्ट हुई थी, जिसकी शिकायत की गई है, जल्द ही दुरुस्त करा लिया जाएगा। इधर पुलिस कर्मियों ने बताया कि बैंक शाखा के बाहर किसी भी व्यक्ति का मोबाइल नंबर भी नहीं था, जिसके कारण कुछ देर संपर्क साधने में काफी परेशानी हुई। पुलिस कर्मियों ने बैंक कर्मी से ATM और बैंक शाखा के बाहर संपर्क नंबर देने का निर्देश दिया। वहीं अलार्म सिस्टम को दुरुस्त करने की भी बात कही। ऑपरेशन मैनेजर ने बताया कि पहले बैंक और ATM में रात में भी गार्ड रहता था, लेकिन बैंक के उच्च अधिकारी के निर्देश पर उसे हटा लिया गया है। मालूम हो कि बैंक शाखा के नीचे गैस एजेंसी का कार्यालय भी है। लोगों के बीच कई तरह की चर्चा शुरू हो गई। लोगों ने कहा कि बैंक शाखा का अलार्म सिस्टम दुरुस्त रखना आवश्यक है। देखिए ये रिपोर्ट। बैंक का अलार्म बज रहा था, क्या था मामला सर? ये था कि ये सिस्टम पुराना हो गया है, थोड़ा सा भी धूल मिट्टी वगैरह कण वगैरह जाता है ना, तो इस वजह से बज उठता है। यहाँ नाइट गार्ड नहीं रहती है क्या ATM में? नहीं, नाइट गार्ड नहीं है। नाइट गार्ड का बैंक ने टर्मिनेट कर दिया है। अच्छा, क्या नाम हुआ सर? अभिमन्यु कुमार। क्या है? ऑपरेशन मैनेजर। खोलिए दीजिए ना। ठीक हो गया, फिर बजेगा। फिर बजेगा। एक हफ्ता पहले तो ये चेक करके गया। अभी तो बोला ही कोई, इससे पहले भी बज रहा है, कभी बजा। एक दिन और बज रहा था। ठीक करवा ही नहीं तो ऐसा बड़ा चोरी हो जाएगा। सब लोग बोलेंगे बसते रहते हैं, कोई बात नहीं, देखो। खुला है।